तेज हवाओं के चलते कुछ समय के लिए हैदराबाद हॉट एयर बैलून फेस्टिवल में उड़ान को रोकना पड़ा। सुरक्षा को प्राथमिकता देते हुए आयोजकों ने तुरंत सभी हॉट एयर बैलून को सुरक्षित रूप से जमीन पर उतार दिया। हालांकि मौसम की यह चुनौती ज्यादा देर तक नहीं रही। कुछ ही समय बाद हवा शांत हुई और आसमान ने फिर से रंग बिरंगे गुब्बारों का स्वागत किया। जैसे ही बैलून दोबारा आसमान में उठे, दर्शकों के चेहरों पर खुशी लौट आई। तालियों और उत्साह की गूंज के साथ माहौल फिर से उत्सवमय हो गया। इस अंतर्राष्ट्रीय हॉट एयर बैलून फेस्टिवल में देश और विदेश से आए अनुभवी पायलटों ने हिस्सा लिया। अलग अलग रंग, आकार और डिजाइन वाले गुब्बारों ने हैदराबाद के आसमान को एक खूबसूरत कैनवास में बदल दिया। बच्चों की आंखों में रोमांच था, तो वहीं बुजुर्ग भी इस नज़ारे को देखकर मंत्रमुग्ध नजर आए। आयोजकों ने बताया कि पूरे कार्यक्रम के दौरान मौसम पर लगातार नजर रखी जा रही थी और किसी भी स्थिति से निपटने के लिए सभी सुरक्षा इंतजाम पहले से मौजूद थे। मौसम के अनुकूल होते ही कार्यक्रम को दोबारा सुचारू रूप से आगे बढ़ाया गया और सभी उड़ानें सुरक्षित ढंग से संपन्न कराई गईं। अंततः शांत होती हवाओं और ढलते सूरज के साथ हैदराबाद हॉट एयर बैलून फेस्टिवल का हुआ एक शानदार, सुरक्षित और यादगार समापन।